दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ब्लडी B150N गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं जिसका रिस्पांस टाइम सिर्फ 1 मिलीसेकंड है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर साजेक्स और मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का गेमिंग कीबोर्ड ब्लडी B150N जिसकी लो प्राइस, अनयूजुअल शेप और सिर्फ 1 मिलीसेकंड रिस्पांस टाइम मोस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड से बेटर स्पेक्स प्रोवाइड कर रहा है और यही वजह है ब्लडी आज भी बजट गेमर्स की फेवरेट चॉइस है। मगर इस कीबोर्ड के साथ ब्लडी ने कुछ माइनर मॉडिफिकेशन करके एक लो प्राइस कीबोर्ड को हाई प्राइस में सेल करने की कोशिश की है, जिसे वीडियो में आगे चल के डिस्क्राइब करेंगे। तो फर्स्ट अनबॉक्सिंग से शुरू करते हैं और देखते हैं हमें इस कीबोर्ड के साथ क्या कुछ मिलता है। तो बॉक्स जस्ट लाइक एनी अदर ब्लडी प्रोडक्ट रेड, ब्लैक एंड सिल्वर थीम पर है, जिसके फ्रंट पर प्रोडक्ट पिक एंड फीचर्स जबकि बैक पर मजीद स्पेसिफिकेशंस मेंशन्ड हैं। कीबोर्ड कार्डबोर्ड बॉक्स में वेल पैक्ड एंड प्रोटेक्टेड है और कीबोर्ड के अलावा की कैप पुलर, 4 एक्स्ट्रा कीज WSAD और यूजर मैनुअल शामिल हैं। एट फर्स्ट लुक कीबोर्ड की शेप काफी यूनिक सी है, जिस पर बिल्ट इन रिस्ट रेस्ट और टॉप पर हु नोज कीबोर्ड कैरी करने के लिए ग्रिप दी गई है। कीबोर्ड ऑलमोस्ट कंप्लीटली प्लास्टिक का बना है और लोअर साइड से देखें तो एक नॉर्मल कीबोर्ड के अराउंड ये एक्स्ट्रा प्लास्टिक पेस्ट कर दिया गया है। कीबोर्ड पर टोटल 104 कीज के अलावा WSAD कीज को रबर टेक्सचर या नॉर्मल कीज से रिप्लेस किया जा सकता है। कीबोर्ड की लोअर साइड पर टोटल 7 रबर फीट, जिसमें 4 नॉर्मल कीबोर्ड बॉडी पर और 3 रबर फीट प्लास्टिक अटैचमेंट पर मौजूद हैं। इसके अलावा एंटी स्लिप कोटेड 2 हाइट एडजस्टमेंट फीट दिए गए हैं और एक्सीडेंटल लिक्विड्स गिरने पर मल्टीपल ड्रेनेज होल्स प्रेजेंट हैं। कीबोर्ड के साथ 1.8 मीटर लॉन्ग प्लास्टिक केबल, जिसके एंड पर USB जैक है। फ्लैट सरफेसेस पर कीबोर्ड की ग्रिप इवन 7 रबर फीट होने के बावजूद भी अच्छी नहीं है, जिसकी मेन रीजन कीबोर्ड इन रबर फीट पर स्टे करने के बजाय सेंट्रल स्लिपरी प्लास्टिक पर मूव करता है। विद और विदाउट हाइट एडजस्टमेंट कीबोर्ड की मूवमेंट अपनी प्लेस से इक्वल है, जो कि यूज करने में काफी अनकंफर्टेबल हो सकता है। कीबोर्ड 465 मिलीमीटर लेंथ, 205 मिलीमीटर विड्थ और 34 मिलीमीटर हाइट के साथ है, जो देखा जाए तो मोस्ट डेस्कटॉप सेटअप्स के साथ इजीली फिट आ जाएगा। अब इस कीबोर्ड को पीसी से कनेक्ट करके देखते हैं। तो पीसी से कनेक्ट करने पर ब्लडी की नियॉन बैकलाइट ऑन हो जाती है, जो ब्लडी के दूसरे बजट गेमिंग कीबोर्ड्स में भी देखने को मिलती हैं। ये नियॉन लाइट्स 3 डिफरेंट इफेक्ट्स में फंक्शन प्लस F12 की से चेंज की जा सकती हैं, जिनमें ब्रीदिंग एज डिफॉल्ट, वेव इफेक्ट, सॉलिड और बैकलाइट स्विच ऑफ भी की जा सकती है। फंक्शन प्लस एस्केप की से बैकलाइट इफेक्ट्स रीसेट, फंक्शन एंड प्लस एंड माइनस की से वेव और ब्रीदिंग इफेक्ट की स्पीड्स और फंक्शन प्लस अप और डाउन एरो की से सॉलिड और ब्रीदिंग लाइट इफेक्ट की ब्राइटनेस भी चेंज की जा सकती है। फंक्शन प्लस F8 की से गेम मोड ऑन करके विंडोज की को डिसेबल किया जा सकता है और ये कीबोर्ड मल्टीमीडिया कीज के साथ है, जिसमें फंक्शन प्लस F1 से म्यूट, F2 से वॉल्यूम डाउन, F3 से वॉल्यूम अप, F4 से प्ले और पॉज, F5 से स्टॉप, F6 से प्रीवियस और F7 से नेक्स्ट ट्रैक परफॉर्म करते हैं। अपनी गेमिंग या टाइपिंग रिक्वायरमेंट्स के लिहाज से WSAD कीज को साथ दिए गए की कैप पुलर से इजीली रिप्लेस किया जा सकता है, जहां गेमिंग कीज टेक्सचर्ड रबर के साथ एक्स्ट्रा ग्रिप प्रोवाइड कर रही हैं। ये कीबोर्ड मेम्ब्रेन टाइप है और इसकी कीज प्रेस करने पर सॉफ्ट है और इनकी साउंड कुछ यूं है। इस कीबोर्ड का 1000 हर्ट्ज पोलिंग रेट और 1 मिलीसेकंड रिस्पांस टाइम है, जो गेम्स में रिस्पॉन्सिव और विदाउट एनी लैग और डिले परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है। इसके अलावा कीबोर्ड का मल्टी की रोल ओवर इसे किसी भी गेम के लिए आइडियल बनाता है। इस कीबोर्ड के ऑफिशियल सॉफ्टवेयर ब्लडी की डोमिनेटर 2 सॉफ्टवेयर के थ्रू मैक्रोस और कॉम्बो कीज रिकॉर्ड कर सकते हैं, जिसका डाउनलोड लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर एडिड है। तो दोस्तों इन शॉर्ट ये कीबोर्ड ब्लडी Q135, जिसका कंप्लीट रिव्यू ऊपर लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट आइडेंटिकल कॉपी है, जिस पर एडिशनल प्लास्टिक प्लेट लगाकर एक्स्ट्रा प्राइस में सेल किया जा रहा है। क्योंकि अगर दोनों कीबोर्ड्स की स्पेक्स
और परफॉर्मेंस देखें तो दोनों आइडेंटिकल हैं, मगर प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कीबोर्ड ऑलमोस्ट 1500 टू 2000 रुपीस महंगा है। तो दोस्तों हमारे इस ब्लडी B150N कीबोर्ड में एक सिंपल प्लास्टिक अटैचमेंट की इतनी ज्यादा एक्स्ट्रा कॉस्ट किसी भी तरह जस्टिफाइड नहीं है। और अगर आप ये कीबोर्ड परचेज करने का सोच रहे हैं तो इससे बेटर ऑप्शन ब्लडी Q135 है, जो आपको ऑलमोस्ट सेम स्पेक सिर्फ 2500 रुपीस में प्रोवाइड करेगा, जबकि ये कीबोर्ड आपको 3500 टू 4000 रुपीस में मिलेगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियोस में दोबारा आप सबसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज।